0 to 6 मंथ बेबीज़ को डिकार किस तरह दिलाया जाता है, उसके कुछ स्टेप्स आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। जो न्यू मदर्स मुझे वॉच कर रही हैं, जिनका बेबी 0 मंथ का है, 1 मंथ का है, 2 मंथ का है, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है ये वीडियो, क्योंकि अक्सर मुझे कमेंट्स बहुत ज़्यादा आते हैं कि आप पे डिकार किस तरह दिलाएं बेबीज़ को, प्लीज़ बता दें। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि बेबीज़ को डिकार दिलाने का तरीका क्या है। सबसे पहले जो बात करते हैं कि बेबीज़ को डिकार दिलाना क्यों ज़रूरी होता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है, तो ये भी आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरी रूमा सज मम्मी और में आप सबका बहुत सारा वेलकम है। उम्मीद है कि आप लोग सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। डिकार बेबीज़ को दिलाना जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होता है बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि बच्चा जब दूध पीता है तो वो बिना डिकार के हज़म नहीं कर पाता, जिस वजह से बच्चे का जब दूध हज़म नहीं होता बच्चे का गैस बनना शुरू हो जाती है, बच्चे को बदहज़मी होना शुरू हो जाती है, जिस वजह से बच्चा रोना स्टार्ट कर देता है। अक्सर जो मदर्स मुझसे बहुत सारे सवाल करती हैं, क्या हम लोग बेबीज़ को जब दूध पिला रहे हैं, बेशक मदर फीड हो या डब्बे का दूध हो, उसके बाद डिकार दिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 0 to 5 मंथ तक बेबीज़ को डिकार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। अगर आप डिकार नहीं बच्चे को दिलाएंगे तो बच्चा दूध निकालता है, बच्चा वोमिट कर सकता है दूध, और उसके साथ साथ ये भी होता है कि बच्चे में कॉलिक यानी गैस बनना स्टार्ट हो जाती है, जिस वजह से बच्चा सारे सारे रात सारे सारे दिन रोते रहते हैं और मदर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। उनको आइडिया भी नहीं होता कि हमारे बेबी रो क्यों रहे हैं। वो डॉक्टर के पास ले लेकर जाती है कि पता नहीं रो क्यों रहे हैं, लेकिन उसकी जो वजूहात होती है वो ये होती है कि बच्चों को गैस का इश्यू होता है डिकार ना दिलाने से। अब बात आती है कि बच्चों को बदहज़मी क्यों हो जाती है, उसका क्या रीज़न है। उसका रीज़न ये है कि जब बच्चा फीड करता है, मदर फीड पर हो या वो बोतल मिल्क पर हो, तब वो फीड के साथ साथ बच्चे के पेट में हवा भी चली जाती है, जिस वजह से बच्चों को गैस का मसला होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि बच्चा छोटा बच्चा जो होता है वो जल्दी दूध को हज़म नहीं कर पाता। इसलिए जब भी आप लोग दूध पिलाएं बच्चों को डिकार लाजमी दिलाएं। डिकार दिलाने का जो तरीका है मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। इसमें बेबीज़ को डिकार किस तरह, यानी न्यू बॉर्न बेबीज़ को किस तरह डिकार दिलाना, वो ज़रा मदर्स बहुत होती है, ज़रा कॉन्शियस होती है। उसको आप लोगों ने बेबीज़ को यहाँ पर ऐसे रखकर नेक पीछे ना जाए तो हल्का हल्का हाथ देना है, ठीक है। उसके साथ साथ आप इस तरीके से भी आप लोग बेबीज़ को डिकार दिला सकते हैं। अगर जो न्यू बॉर्न बेबी है तो उसके आप लोगों ने नेक का बहुत ख्याल रखना है कि नेक नीचे ना गिरे, ठीक है। और उसके साथ साथ इस तरह भी डिकार दिला। अभी ये बैठा हुआ, मैं आपको करके दिखाती हूँ, ठीक है। आप लोगों ने इस तरह रखना है, इस तरह, ठीक है ना। और इसको थोड़ा सा एक हाथ सर के ऊपर, एक हाथ बच्चे के पीछे हिप के ऊपर, ठीक है। इसको रख के हल्का हल्का ऐसे करना है। 10 दफ़ा करेंगे बच्चे को फ़ौरन डिकार आ जाएगा, ठीक है। और ये न्यू बॉर्न बेबीज़ का तरीका है, आपने बिल्कुल सीधा बैठना है। और उसके अलावा जो दूसरा तरीका है जो आप कर सकते हैं, ये बेबीज़ न्यू बॉर्न बेबीज़ 1 to 3 मंथ के बेबीज़ के लिए, तो आपने उसको हल्का सा उल्टा यानी करके, लेकिन कोशिश करें इसका आगे ये वाला हाथ यहाँ रहना चाहिए, और इसको इस तरह, ठीक है, ये यानी टांग पे रख के ना, लेग्स पे रख के इस तरह बच्चा बहुत अच्छे डिकार लेता है। उसके अलावा ये है कि ये 2 तरीके हैं जिससे आप डिकार दिला सकते हैं बच्चों को इजी तरीके से। यहाँ ऐसे ऐसे करके इजी तरीका है, कोई मसला नहीं है, बच्चा इजीली डिकार ले लेगा। अगर आपका बेबी सोया हुआ तो आप सोया हुए बेबीज़ को भी डिकार में दिला सकते हैं। सोए हुए आराम से उसको अपने साथ लगा के सीने के साथ उसको हल्का हल्का ऐसे करके बच्चे को जब डिकार आए तो आप आराम से बच्चों को यहाँ पर लिटा दें। अगर आप बात करें जिन बच्चों को मीन्स गैस का बहुत इशू होता है, उसको आप लोग किस तरह हल कर सकते हैं, उसका टमी का मसाज करें, पेट का किसी भी ऑयल से आप लोग मसाज कर सकते हैं। कॉलिक ड्रॉप आप लोग लिखवा लें, वो बच्चों को दे। नहीं तो 80% आपका जो बच्चों को अगर आप हर दूध के बाद डिकार दिला रहे हैं तो आप लोग का जो बच्चा होगा उसको गैस का इश्यू नहीं होगा, ठीक है। और उसके साथ साथ 0 to 5 मंथ तक होता है डिकार दिलाना। उसके बाद आपको डिकार दिलाने की ज़रूरत नहीं होती, बच्चे को हाजमा बहुत जल्दी अच्छा हो जाता है, बच्चा जल्दी दूध हजम कर लेता है बिना डिकार के। उम्मीद है कि आज की आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। इंशाल्लाह फिर हमारी मुलाकात होगी किसी अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।